अपनी बेटी टुनी चिड़िया के साथ रहा करती थी। उसके पति का देहांत हो गया था और वो टोकरियां बेचने का काम किया करती थी। वो रोज टोकरियां बनाती और जंगल में बेचने जाया करती थी। टोकरियां ले लो, टोकरियां 2 रुपए की टोकरियां, बहुत ही अच्छी टोकरियां है, मजबूत टोकरियां है, ले लो 2 रुपए की टोकरियां। कैसे दी ये टोकरियां, कितने की है? 2 रुपए की है कौवी बहन। मैं 2 रुपए की नहीं लेने वाली, 1 की देना हो तो दे दो वरना मैं चली। ठीक है कौवी बहन, मेरी सुबह से 1 भी बिक्री नहीं हुई है, तुम 1 ही रुपए की ले लो। ठीक है, ये लो 1 रुपए। इसी तरह दिन बीतता है और जल्दी जंगल में बारिश का मौसम भी आ जाता है। अरे ये क्या, ये तो बारिश होने लगी, मुझे जल्दी से घर जाना होगा। फिर टूनी अपने घर आ जाती है और तभी उसकी बेटी कहती है, माँ मैं कॉलेज जाती हूँ तो भीग जाती हूँ, मुझे एक छाता लाके दो ना। छाता तो बहुत महंगा होता है बेटा, मैं कहाँ से लाऊंगी, मेरे पास इतने पैसे भी नहीं है। फिर इसी तरह बारिश होते होते रात हो जाती है और उसकी बेटी सो जाती है। तभी टुनी चिड़िया सोचती है, क्यों ना मैं अपने हाथों से अपनी बेटी के लिए छाता बनाऊं, और वो एक छाता अपनी बेटी को बना के उसके पलंग के पास रख देती है। फिर जब अगली सुबह उसकी बेटी उठती है तो बहुत खुश होती है क्योंकि उसकी माँ ने उसके लिए छाता बनाया था। माँ आप ऐसा क्यों नहीं करती कि आप ये छाता बना के अपनी दुकान में टोकरियों के साथ बेचा करिए। हाँ बेटा तू सही कह रही है, ये बात तो मेरे दिमाग में पहले आई ही नहीं, मैं आज से ही छाता बना के अपनी टोकरियों के साथ बेचूंगी। छतरी ले लो, छतरी रंग बिरंगी छतरी, नई छतरी ले लो 1 रुपए में छतरी ले लो। इसी तरह सब लोग उसकी 1 रुपए वाली छतरी लेने लगते हैं और वो खुशी खुशी रहने लगती है। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन एंड वॉच द माय मोर वीडियोस। एक बार सुंदरवन नाम के एक जंगल में सब पक्षी हंसी खुशी रहा करते थे। उसी जंगल में टुनी नाम की एक चिड़िया रहती थी। वो बहुत गरीब थी। एक दिन उसने सोचा, माँ जी क्या करें, हमारे पास जितने भी पैसे थे सब खत्म हो गए, अब तो खाने के भी लाले पड़ गए। मैं सोचती हूँ कि कोई काम कर लूँ। लेकिन टुनी बेटा, हमारे पास पैसे कहाँ हैं कि हम कुछ करें? माँ जी मैं सोच रही थी, मेरे कुछ गहने हैं, मैं उन्हीं को बेच देती हूँ और कोई काम कर लेती हूँ। हाँ टुनी बेटा, सही कह रही हो तुम, हमें यही कर लेना चाहिए। फिर टुनी सोनार के यहाँ अपना जेवर बेचने चली जाती है और जेवर बेच के कुछ पैसे ले आती है। माँ जी ये देखिए, मुझे जेवर बेच के इतने सारे पैसे मिल गए। मुझे लगता है कि मुझे समोसे की दुकान खोल लेनी चाहिए। इस जंगल में कोई भी समोसे की दुकान नहीं है, सब पक्षी दूसरे जंगल में समोसे खाने जाते हैं। अगर मैं समोसे की दुकान खोल लूं तो मेरे समोसे खूब बिकेंगे। हाँ टुनी बेटा, तुम सही कह रही हो कि इस जंगल में कोई भी समोसे की दुकान नहीं है, अगर हम समोसे की दुकान खोलें तो हमारी दुकान चल पड़ेगी। फिर टुनी चिड़िया समोसों की दुकान खोल लेती है और पहले दिन ही उसके अच्छे खासे ग्राहक आने लगते हैं। टोनी बहन जरा हमें भी तो अपने समोसे खिलाओ। हाँ क्यों नहीं जरूर, अभी देती हूँ गर्मा गर्म समोसे। बहन सबको बता दो जंगल में कि मैंने समोसे की दुकान खोली है ताकि मेरी दुकान चल पड़े। और टुनी चिड़िया सभी को समोसे देती है। वाह टोनी बहन, आपने तो बहुत ही अच्छे समोसे बनाए हैं। तुमने कुछ सुना कौवी बहन? टुनी चिड़िया ने समोसों की दुकान खोली है। वह बहुत ही स्वादिष्ट समोसे बेचती है। मैं तो अभी खा के आई, मैंने ऐसे समोसे पहले कभी नहीं खाए। तुम भी खा के आओ जरा। क्या क्या कहा तुमने? टोनी ने समोसों की दुकान खोली है? मुझे तो समोसे बहुत ही ज्यादा पसंद है, मैं खाना बना रही हूँ।
वो तो जरा